हे गाइस, आज की वीडियो है अनबॉक्सिंग की। तो मैंने मीशो से कुछ दिन पहले ही एक टॉप ऑर्डर किया था, तो उसी का अनबॉक्सिंग वीडियो है। तो आपको मैं पिक्चर दिखा देती हूँ। मैंने कुछ इस तरह का टॉप मंगाया था और इसका ना थोड़ा साइज़ इशू है। आई थिंक साइज़ बड़ा आ गया है और बाकी कपड़े की क्वालिटी ऑसम है। तो इसका रिव्यू मैं जल्दी लेकर आऊँगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक माई वीडियो एंड सब्सक्राइब माई चैनल।